हेलो गाइस, अभी हम निकल चुके हैं हमारे ब्लॉग के लिए। हेलो गाइस, चाय पी लो। गरम है बहुत ज़्यादा, जैसे कि आप देख सकते हैं। पूरा बस खाली है। हाँ, पूरा बस खाली है, सिर्फ हम ही है। हमने ये एक्चुअली बस बुक कराया है, ठीक है, हमारे लिए, सिर्फ हमारे लिए पूरा बस ही बुक कराया है। तो हम आ चुके हैं नीरमहल। वो हमारे बहुत पीछे, ज़्यादा धूप है, वो पीछे बहुत नीरमहल, ज़्यादा। वो देखो। और बहुत धूप भी, धूप और है। आज दिन भी बहुत सुनहरा है, मतलब हाँ, घंटा सुन रहा है। के माँ, तुम्हारा बड़ा बेटा आ गया है माँ। बहुत सालों बाद आपकी बहुत याद आई माँ। माँ, छोटा भाई भी आ गया। आजा मेरे गोद में, आजा भाई, आजा, आजा भाई। तो हमने अभी यहाँ से बोट ले लिया है। तो इस बोट को हम 7 लोगों ने एक साथ मिल के लिया है, और उसका कॉस्ट है 350 रुपीज़। और इसके अलावा और 2 बोट फैसिलिटीज़ अवेलेबल है। जो एक है मोटर वाला बड़ा बोट है, जो 20 लोग होने पर ही वो लोग चलाएंगे, और उसका कॉस्ट पड़ेगा पर हेड 50 रुपीज़। और एक है स्पीड बोट, जो 8 लोग ले सकते हैं एक साथ। उसको 8 लोग एक साथ 1000 रुपये देकर ले सकते हैं। want you to stay.
वो देखिए, वो जो बोट दिख रहे हैं, हमारा उनके साथ रेस है। हम लोगों ने एक साथ ही स्टार्ट किया था और हम अभी जीत रहे हैं। उन्हें इतनी धीरे से चला रहे, वो क्या बताएं अब। तो हम लोगों ने उनको जो बोला कि वो लोग बहुत स्लो चला रहे हैं, लगता है उन लोगों ने सुन लिया। अब वो बहुत तेज चला रहा है कि अब वो ही जीत रहे हैं। अरे यार, ये क्या। अब ये बहुत बुरा हो रहा है। बच्चे को पकड़ के रखिएगा। बैठ जाओ। स्लो ड्राइव लॉन्ग लाइफ। थोड़ी देर में हम उतरने वाले हैं, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे निर्मल पैलेस का अंदर का व्यू। तो गाइस, हम अभी पहुंच चुके हैं और हम बोट से उतरने वाले हैं। पहुंच गए हम नीरमहल। तो चलिए अब हम निर्मल पैलेस के अंदर जाते हैं। तो ये है नीरमहल का अंदर का व्यू। तो चलिए पूरा दिखाते हैं। हमारे पास सिर्फ 40 मिनट टाइम है, उन्होंने बोला, तो इसलिए थोड़ा जल्दी करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं इधर नीरमहल का पूरा डिटेल्स है। 2 लैंग्वेज में ही है नीरमहल का डिटेल्स, इंग्लिश में और बंगाली में। पढ़ लो आप। Was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shape my smile. तो अभी हमारे 40 मिनट पूरे हो गए। हम अभी चले जाएंगे फिर से बोट से उस पार रुद्र सागर के। और नीरमहल के अंदर ही एक कैफेटेरिया है, जायका कैफेटेरिया। इधर आप खा सकते हैं, चाय भी है, बहुत कुछ है खाने के लिए। बहुत कुछ है। और यहाँ पर कुछ 40 मिनट अब ख़त्म हो चुका है। हम अभी फिर से वापस जा रहे हैं। দৌড়ে গিয়ে উঠলে লোকে তো অন্যরা তো কয়ে দেয়। আমরা কিচ্ছু নাই, আমরা সব লয়ে আইছি। বলো তো ওটা তো কিন্তু এটা বেশি ভালো, ঠিক আছে? ওটার থেকে ওটা কোনো ফিল নেই। वीडियो ये करो स्लो मोशन। लाइफ जैकेट का सही यूज।
बिजी ब्रो। तो गाइस आज का जर्नी हमारा यहीं तक था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।